हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन को ताकि कोई भी न्यू अपडेट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हाय फ्रेंड्स, आज हम चेक करेंगे पेट्रा का पैकेज यूनिट। मशीन चल नहीं रहा है, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। ये हमारा कंट्रोल है। एमसीबी बंद है, एमसीबी चालू करते हैं। इंडोर यूनिट चालू हो गया। आउटडोर देखते हैं। ये हमारा टाइम डिले रिले ख़राब है, सप्लाई नहीं जा रहा है। हम बंद करेंगे इसको और उसके बाद इसको डायरेक्ट करके देखेंगे। मैंने इसको डायरेक्ट कर दिया है, अभी चालू करके देखते हैं। कंप्रेसर चालू होता है कि नहीं। कंप्रेसर चालू हो गया, यानी टाइमर का ही प्रॉब्लम था। फिफ्टी PSI जी है सक्शन प्रेशर। R22 गैस है इसमें पेट्रा का। ये कंप्रेसर ZR144 और ZR94 का दो कंप्रेसर है। सिक्सटी PSI जी बता रहा है, डाउन हो रहा है अभी। लग रहा है थोड़ा गैस कम है और गैस डालेंगे, 65-70 करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो ये रहा प्रॉब्लम हमारा टाइम डिले रिले का, जो कि उसको हम डायरेक्ट करके चेक किए, मशीन चल गया। तो हम टाइम डिले रिले को चेंज करेंगे। टाइम डिले रिले के बारे में जानकारी लेना है तो हमारे यूट्यूब में जाएं और वायरिंग डायग्राम में आप चेक कर सकते हैं कि उसका काम क्या है, फंक्शन क्या है। बढ़ रहा है गैस, अभी थोड़ा गैस कम लग रहा है, हम ऐड करेंगे थोड़ा गैस। एम्पियर चेक करते हैं, एम्पियर कितना ले रहा है। RYB का 3 फेस का कंप्रेसर है। सॉरी, ये ZR94 का लग रहा है कंप्रेसर। 60.7 है। 17.4। एम्पियर थोड़ा कम है।